नमस्कार साथियों, मैं सीमा गुप्ता आज आप सभी के बीच समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा में गाइडेंस देने के क्रम में आज सहायक समीक्षा अधिकारी टाइपिंग टेस्ट के संबंध में अत्यंत ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर आई हूँ। साथियों, लगातार आप सभी द्वारा यह प्रश्न किया जा रहा है कि टाइपिंग टेस्ट किस फॉन्ट में किया जाना है। जी हाँ, लगातार आप सभी द्वारा प्रश्न किया जा रहा है कि टाइपिंग टेस्ट जो लोक सेवा आयोग द्वारा संपन्न कराया जाना है वो किस फॉन्ट में कराया जाना है। क्या कुर्ती देव फॉन्ट में कराया जाना है, मंगल फॉन्ट में कराया जाना है या अन्य किसी फॉन्ट में। तत्क्रम में साथियों, आप सभी को दोनों पक्ष को समायोजित करते हुए मैं आज आप सभी के बीच अपनी बात को रखती हूँ। साथियों, अभी तक सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा में क्वालिफाई होने के लिए कुर्ती देव में टाइपिंग टेस्ट संपन्न कराया जाता था लोक सेवा आयोग द्वारा, लेकिन अब परिस्थितियां थोड़ी परिवर्तित हो चुकी है। कारण है कि अब उत्तर प्रदेश सचिवालय में ई ऑफिस के थ्रू कार्य किए जा रहे हैं और ई ऑफिस के थ्रू कार्य करने के लिए जो फॉन्ट होता है टाइपिंग का वो होता है मंगल देव फॉन्ट। तत्क्रम में फ्रेंड्स, संभव है कि लोक सेवा आयोग द्वारा जो टाइपिंग टेस्ट आप सभी से लिया जाना है उस फॉन्ट में कुछ परिवर्तन किया जा सके, लेकिन अभी ऐसी कोई सूचना नहीं है कि मंगल देव में टेस्ट लिया जाना है या आपको कुर्ती देव में। तो मेरा एक परामर्श ये है कि आप सफलता के लिए तैयारी कर रहे हैं और ये दोनों फॉन्ट शासकीय कार्य के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण होता है। तो यदि आप कुर्ती देव में टाइपिंग टेस्ट का अभ्यास कर रहे हैं तो आप अवश्य ही मंगल देव फॉन्ट में भी जो की पॉइंट होते हैं महत्वपूर्ण उसकी भी जानकारी जरूर रखें। यदि लोक सेवा आयोग द्वारा मंगल देव फॉन्ट में टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है तो उस कंडीशन में आप सभी असफल ना हो, बल्कि अपने स्पीड को बेहतर प्रदर्शन कर आप इस परीक्षा में सहजता के साथ सफल हो सके। पहले तो आप सभी को बहुत बहुत बधाइयाँ कि आप सभी मुख्य परीक्षा के देने का अवसर आप सभी को मिला। साथियों, आप सभी को ये परामर्श देना है कि जैसे ही मुख्य परीक्षा आप सभी का संपन्न हो, जी हाँ, जैसे ही मुख्य परीक्षा आप सभी का संपन्न हो, आप सभी नियमित रूप से टाइपिंग टेस्ट का अभ्यास करिएगा, मंगल देव में भी और कुर्ती देव में भी, क्योंकि बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, कुछ ही की पॉइंट का अंतर है। इसलिए आप सभी को मैं यही परामर्श दूंगी कि आप दोनों करिए, क्योंकि जब आप सफल हो जाते हैं तो आपका जो वर्क होगा वो होगा मंगल देव फॉन्ट में भी। तो इसका अर्थ ये हुआ कि आफ्टर सिलेक्शन आप सभी का जो वर्क शैली होगा काफ़ी इजी गोइंग हो जाएगा और आप सभी जब आप रेगुलर अभ्यास करना आरंभ कर देंगे तो परिणाम ये होगा कि आपका जो प्रदर्शन होगा टेस्ट के दौरान वो बेहतर होगा, सफलता का दर आपका बढ़ जाएगा, आपका जो रैंक होगा वो भी ऊपर बढ़ेगा। तो फ्रेंड्स, आप सभी से यही कहना है कि आप सभी अपनी पढ़ाई को और धारदार बनाइए कि आप और भी अच्छे अंक से आप बेहतर रैंक भी प्राप्त कर सकें, क्योंकि आपका उद्देश्य अब सफलता नहीं होना चाहिए, बेहतर रैंक भी होना चाहिए। जो बेहतर रैंक प्राप्त करते हैं उनका प्रमोशन पहले होता है। अभी आपको प्रमोशन नहीं दिख रहा होगा, अभी आप सोच रहे होंगे कि नहीं, किसी तरह मैं पास हो जाऊँ, किसी तरह मैं सहायक समीक्षा अधिकारी बन जाऊँ, ठीक। लेकिन इस दृष्टिकोण को आप रखिए, लेकिन साथ में यदि आप बेहतर रैंक के दृष्टिकोण को रखेंगे तो आपकी जो तैयारी का स्तर होगा, चरण होगा, परिश्रम होगा, वो और भी बढ़ जाएगा। साथियों, हमेशा परिश्रम करना चाहिए, सही दिशा में करना चाहिए। यदि आप सही दिशा में परिश्रम करेंगे 100% बेहतर रैंक प्राप्त करेंगे। तो आप अपनी तैयारी का जो उद्देश्य है उसमें थोड़ा परिवर्तन लाइए। उद्देश्य होना चाहिए बेहतर रैंक। सफलता तो आपको 100% तब मिलेगी ही मिलेगी। ऑल द बेस्ट।